हेलो गाइस, वेलकम अवर यूट्यूब चैनल। आई होप यू विल बी फाइन नाउ। तो वेलकम करते हैं आपको टुडे व्लॉग पे। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हमारे पेरेंट्स कितने कंफर्टेबल हो गए न्यू केज में सरवाइव कर रहे हैं। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। आई हैव ओनली 5 buddies in my cage. These couples sit around the lemon plant and try for sleeping. And this one is this family couple. ये ब्लू वाली फीमेल है और ग्रीन वाला मेल है और ये इनकी फीमेल चाइल्ड है फर्दर। तो गाइस हमारे पेरेंट्स बहुत ही खुश नज़र आ रहे हैं न्यू केज में, बहुत हैप्पी नज़र आ रहे हैं, कंफर्ट फील कर रहे हैं। तो वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माय वीडियोस गाइस।